दोस्तों, अगर आपके गले में दर्द है, आपको बहुत ज़्यादा खांसी है, जुकाम है, तो चलिए इस रेमेडी का इस्तेमाल कीजिए। एक रात में आपका गला बिल्कुल ठीक हो जाएगा। दोस्तों, आपने लेनी है अदरक। अदरक आमतौर पर हर घर में मिल जाती है। अदरक को आपने बिल्कुल अच्छे तरीके से कूट लेना है या उसे ग्राइंड कर लेना है। बिल्कुल अच्छे तरीके से जब वो ग्राइंड हो जाएगी तो जो उसके ग्राइंड किया हुआ पार्ट है उसे आपने निचोड़ कर उसका जूस निकाल लेना है। इस तरह से चम्मच के अंदर निकाल लेना है। उसके बाद दोस्तों रात को आपने इसे पीकर जल्दी से सो जाना है। दोस्तों, सुबह उठते ही आपको पता लग जाएगा, आपके गले का दर्द छू मंतर हो जाएगा और आपकी खांसी और जुकाम में 1 मिनट में ठीक हो जाएंगे। तो दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।